हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास है रेडमी का ये सेट है। उसमें हम बैटरी कनेक्टर चेंज करेंगे। ठीक है, ये देखो पूरा टूटा हुआ है बैटरी कनेक्टर। आप देख सकते हैं माइक्रोस्कोप एलसीडी कैमरा पूरा टूटा हुआ है। देखिए, मैंने कवर कर लिया है मदरबोर्ड को। फिर थोड़ा सा पेस्ट लगा के वो इसको निकालना है धीरे से, आराम से, दूसरा कोई कंपोनेंट निकल ना जाए। मैंने आसानी से निकाल दिया। ये देख सकते हैं आप, मैंने आसानी से निकाल दिया है। इसको हम क्लीन करेंगे पहले। ये डीसोल्डर वायर से पहले क्लीन कर देंगे। ये क्लीन कर लिया, देखो मैंने। पूरा उसको क्लीन कर लेना है पहले। अब दूसरा बोर्ड लेना है। ये देखो, मैंने दूसरा बोर्ड लिया, उसमें से हम निकालेंगे उसका बैटरी कनेक्टर। ये हल्का सा पेस्ट लगाना है और हीट गन को 320 हीट पे रखना है। हीट गन को 320 हीट पे और धीरे धीरे उसको घुमाना है। ये देख सकते हैं, ये निकल गया, आसानी से निकल गया। ये देखो, इसको क्लीन कर लेंगे पहले। ये देखो, पीपीडी लगाना है। मैं ये पीपीडी यूज़ करता हूँ, आप देख सकते हैं। 183 इसके ऊपर पीपीडी लगाना है पहले। ये देखो, मैं पीपीडी लगा देता हूँ। उसको सोल्ड करना है। फिर उनको बैटरी कनेक्टर वाला बोर्ड है, यहाँ पे सोल्ड करना है पहले। ये देख सकते हैं, देखो, उनको क्लीन कर लेना है पहले। देखिए, मैंने क्लीन कर लिया। अब आपको क्या करना है, ये पहले नीचे वाले जो ज़्यादा सोल्डर लग गया है उसको डीसोल्डर वायर से उसको निकाल लेंगे पहले हम। ये देखिए, मैंने उसको निकाल लेना है, फिर क्लीन करना है। देखिए, थ्री 20 में हीट रखना है और उसको जगह पे बिठा देना है पहले हमको बैटरी कनेक्टर को।
बैटरी कनेक्टर के साइड में ही हीट देना है, बैटरी कनेक्टर पर नहीं देना हमको, साइड में ही हीट देना है। बोर्ड गर्म होगा तो ऑटोमेटिक वो बैटरी कनेक्टर बैठ जाएगा। हीट को साइड में ही देना है, एयर 0 रखनी है और हीट 320 रखनी है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, मेल्ट हो रहा है धीरे धीरे। ये देखो हमारा बैटरी कनेक्टर लग गया है। इसको क्लीन करके दिखा दे आपको। ये देखो क्लीन कर लिया मैंने। देख सकते हैं नया जैसा हो गया। बैटरी कनेक्टर वाला वो जो बैटरी का आता है ना, वो जैक, बैटरी जैक भी वो ख़राब है। देखो ये फ़ोन में बैटरी जैक भी ख़राब है, उसको भी चेंज करेंगे हम। वो सोल्डर की मदद से करेंगे हम। इसको पहले निकाल लेंगे, सोल्डर की मदद से ही निकालेंगे और सोल्डर की मदद से ही हम उसको फिर से बैठाएंगे, ठीक है। ये रहा सोल्डर मेरा, उसकी हीट है 350। सोल्डर की हीट है 350। देखो निकल गया है, देखिए निकल गया। थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ आपको। ये देख सकते हैं निकल गया आसानी से। और उसके ऊपर भी थोड़ी हल्की सी पीपीडी लगा देनी है। थोड़ा सा ही लगाना है, ज़्यादा मत लगाना है। इसको भी रीसोल्व कर लेना है। दिखा देता हूँ आपको फिर से। शोल्डर को नीचे रखना है और उसके ऊपर ये बैटरी कनेक्ट का जैक आता है, ये देखिए, इसके ऊपर लगाना है। देख सकते हैं आप। थोड़ा क्लीन दिखाने की कोशिश करूँगा, आपको समझ में आए। ये रहा जैक मेरा नया, देखिए लग गया। देखिए 2 सेकंड में लग जाएगा ये सब। ये ट्रिक ही यूज़ करनी है आपको। इसको क्लीन कर लेते हैं हम। बोर्ड में फिक्स करेंगे, बोर्ड में फिक्स करके देखेंगे कि हमारा काम हुआ या नहीं हुआ। बैटरी डिस्चार्ज है, चार्ज में लगाएंगे। दूसरा चार्जर लेंगे, शायद नहीं चल रहा। बैटरी डिस्चार्ज है लाया। ये देखिए काम हमारा हो गया। MI का लोगो आ गया है, ठीक है, काम हमारा हो गया। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।